आप लोगों का स्वागत है मेरे इस नए चैनल पे जिसका नाम है इजी एंड टेस्टी रेसिपीज। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा हलवा जिसका नाम है बॉम्बे कराची हलवा। साथ ही हम लोग, मैं बता दूं, इसको बनाने वाले हम लोग कॉर्न स्टार्च की मदद से, यानी कि हम लोग कॉर्न स्टार्च का हलवा बनाएंगे। और अगर आपको ये नहीं मिल पा रहा है तो आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, वैसे कि बहुत आसानी से हर जगह मिल जाता है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं अपनी इस अमेजिंग सी रेसिपी को, और आप देखेंगे कितनी जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और कितना ज्यादा अच्छा लगता है खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसकी वीडियो को। लेकिन सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए, और साथ ही वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं अपनी इस रेसिपी को। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे केवल बादाम का यूज़ किया है, आपके पास कुछ और है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि काजू वगैरह। यहाँ पे मैंने आधा कप कॉर्न स्टार्च का यूज़ करा है। इसको एक बाउल में कर लीजिए और इसके बाद 1 कप पानी डालेंगे, यानी कि आधा कप कॉर्न स्टार्च और 1 कप पानी। दोनों को अच्छी तरीके से मिला दीजिए, लम्स नहीं रहने चाहिए। और अभी इसको साइड में रख देते हैं। गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें शुगर ऐड करेंगे। 1 कप शुगर ली है और यहाँ पे 1/4 कप शुगर मैंने डाली है। तो यहाँ पे 1 and 1/4 कप मैंने शुगर यूज़ किया है। देखिए, आप अपने हिसाब से भी शुगर का यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि किसी को कम पसंद होती है, किसी को ज़्यादा होती है। बस यहाँ पे मैंने 1 कप पानी डाला है और इसको अब हम बॉईल कर लेंगे। कोई चाशनी नहीं बनानी है, कोई कुछ नहीं करना है, बस बॉईल करना है, दैट्स इट। इसके बाद ये जो हमने लिक्विड तैयार किया था कॉर्न स्टार्च का, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मिलाना है, क्योंकि यहाँ पर लम्स बहुत जल्दी पड़ जाते हैं। तो 1 मिनट के लिए भी आपके हाथ नहीं रुकने चाहिए, लगातार आप इसको चलाते रहें। किसी भी चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं धीरे किस तरीके से गाढ़ा होता चला जा रहा है। इसके बाद हमें क्या करना है, 1 चम्मच यहाँ पे घी डालना है। देखिए, ऑयल का यूज़ नहीं करें, यहाँ पे घी का ही टेस्ट आता है इसके अंदर, तो ध्यान रखें, ऑयल यूज़ नहीं करना है। अब अच्छी तरीके से इसको मिला दीजिए। फिर से मैं 1 चम्मच घी और ऐड कर रही हूँ, इसमें थोड़ा सा घी ज़्यादा पड़ता है। इसके बाद फिर से आप इसको अच्छे से मिलाइए। अभी हमें 1 चम्मच घी और ऐड करना है, यानी कि कुल मिला के मैंने यहाँ पे 3 चम्मच घी ऐड कर लिया है। और इसको अच्छी तरीके से मिला दीजिए, मिक्स कर दीजिए। अब हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा कलर देना है। कलर के लिए आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, या फिर जिस कलर में भी आप चाहते हैं कि हमारा हलवा उस कलर में बने। मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर यूज़ कर रही हूँ, जनरली ये ऑरेंज कलर में ही आता है। आप चाहें तो ग्रीन कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसको अच्छी तरीके से मिलाते रहिए। देखिए, इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप ये देखेंगे 5 से 6 मिनट में आपको ये पोजीशन दिखाई देगी इस हलवे की। अभी क्या करना है, ये जो हलवा है इसकी जो टेस्ट है उसको बढ़ाने के लिए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। यहाँ पे जो मैंने बादाम को पीस के रखा हुआ था वो मैंने ऐड कर दिए। देखिए, मैंने पहले भी बताया था, आप कुछ और भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। तो बस अब यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है, और गैस बंद करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा इसका एक खुशबू लाने के लिए मैं यहाँ पे रोज़ वाटर यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे केवड़ा जल का भी यूज़ भी कर सकते हैं, उसको भी ऐड कर सकते हैं, उसकी भी अच्छी खुशबू आती है। तो बस उसको मैंने मिला दिया है। 2 मिनट के लिए मैं इसको चलाऊँगी और यहाँ पर हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया है। एक ट्रे लेनी है, ट्रे में मैं थोड़ा सा घी लगाऊँगी चारों तरफ की, ताकि जो हलवा ट्रे में नहीं चिपके, और पूरा का पूरा हलवा मैं इस ट्रे के अंदर डाल दूंगी। अब हम क्या करेंगे, इसको 1 घंटे के लिए आप ऐसे ही छोड़ना है। इसमें मैं थोड़ा सा ऊपर से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा और खूबसूरत सा दिखाई देगा ये। 1 घंटे के बाद हम इसको देखेंगे। तो 1 घंटा हो गया है, और अब क्या करते हैं, इसको हम पलट कर इनकी पीसीस काटने हैं। तो आप ये देख सकते हैं कितना कितना अच्छा मतलब निकल के आया है ये हलवा। बस आपको इसके कुछ बर्फ़ी के जैसे टुकड़े काट लेने हैं। साइज़ और शेप आप अपनी पसंद का दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो कराची हलवा है बनकर तैयार हो गया, और देखिए कितना फ्लफ़ी बना है और कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये अपने त्योहारों पे अपने घर पे बनाइए, खाइए और दूसरों में भी खिलाइए, सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये रहा हमारा कराची हलवा। वीडियो कैसी लगी है बताना बिल्कुल मत भूलना। अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दूसरे लोगों में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।